रफ्तार देखो। जब हमारे पड़ोसी चौक से चांद का डायग्राम बनाना सीख रहे थे, हम चांद की मिट्टी चूम के लौट आए। जब दुनिया मिशन मार्स पर करोड़ों डॉलर फूंक रही थी, हम मुट्ठी भर पैसों में मंगल घूम के लौट आए। भट्टियां कितनी भी बड़ी बना लो, हम अग्निपुत्रों के बिना आग कहां से लाओगे। जो कृष्ण की तरह तुम्हारी तरक्की का रथ हांके, वो प्रतिभा वो दिमाग कहां से लाओगे। बैठे रहो गूगल और ट्विटर खोल के, पिछई और पराग कहां से लाओगे।